हेलो एवरीवन, दिस इज़ माय सेकंड ब्लॉग्स। आप देख सकते हैं जिसमें मैंने बहुत प्यारा सा ब्रेकफास्ट रेडी किया है, जो कि सिर्फ सूजी, बेसन और आलू से बनाया हुआ है, जो कि बहुत ही इजी और सिंपल सा है। जिसमें मैंने थोड़े बहुत मसाले ऐड ऑन करे हैं एंड जिसे मैंने प्रॉपरली लाइक आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं एंड सैलो फ्राई भी कर सकते हैं। जैसे आप कंफर्टेबल हैं, इसे कोई भी खा सकता है, लाइक बच्चे भी एंड बड़े भी। ये बहुत ही इजी है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड फॉलो मी। थैंक यू एवरीवन।